वेलकम बैक टू द चैनल। कैसे हो आप? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज का जो है ब्लॉग देखो कैसा हो रहा है, आप फाइनली देख ही सकते हो। मैं जो है अपना का फेस तो दिखा नहीं सकता, फाइनली मैं ये दिखा सकता हूँ। मतलब आज देख ही सकते हो आप सब क्या हो रहा है। मतलब मौसम कितना ज़्यादा ख़राब हो रहा है और सर्दी भी काफ़ी मतलब बढ़ गई है। सर्दी तो खैर बढ़ ही गई है, सर्दी तो अभी भी लग रहा है, लेकिन अभी हवाएं जो काफ़ी तेज़ी से चल रही हैं अपने। तो गाइस आप प्लीज़ देखो, ये मतलब एकदम रात हो गया भाई, थोड़ा इतना मतलब जंगल देखो कैसा लग रहा है भाई। जंगल देखो यहाँ से कैसा लग रहा है भाई। जंगल मतलब इतना दूर है जंगल, मतलब 500-600 मीटर होगा। हाँ 500-600 मीटर होगा, 1 किलोमीटर नहीं होगा और कम ही होगा। और मतलब कितना अच्छा लग रहा है, पूरी वीडियो दिखाऊंगा भाई। कितना अच्छा लग रहा है मुझे तो, ये चीज़ की खुशी है भाई, ये चीज़ की खुशी है। मतलब एकदम काले काले बादल आए हैं, छाए हैं, कितना अच्छा लग रहा है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, काफ़ी धमाकेदार वीडियो होगा। ओके मोटा भाई, तो बोल दो बाय बाय, बोलो।